लेकिन एक सेकेंड। भाई हमको जल्दी स्टेशन पहुंचा दो। हट साला, हमको 4 घंटे से मार्केट नहीं पहुंचा पा रहे, तुमको लगता है इतना जल्दी स्टेशन पहुंचा देगा? अरे तुम बैठो यार, पहुंचा देंगे। रुको जरा, सबर करो। अरे यार तुम वहाँ क्या कर रहे हो? ऑटो में आके बैठो। साले तू और तुम साला बैठना तो ढंग से बैठो, नहीं निकल लो, मरे जा रहे हो एकदम से। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। अबे साले नीचे कहाँ पहुंच गया? ऑटो चला ले, नहीं तो हम लोग मर जाएंगे। ये भगवान क्या जुल्म है। सारी बात